ये अपना फेवरेट प्लेस है, वापी जब भी आता हूँ ये तो खाता ही समोसा। तरुण भाई सूद रहे दबा के जरा भी ऊपर नहीं देख रहे, तो सपा सब ले रहे हैं, भूख लगे ले क्या कर रही है। हमारी भी प्लेट रेडी है, हम भी खाते हैं, फिर मिलते हैं आपको। हो जाने के बाद भी दूसरा प्लेट ले लिया, क्या इतना खाते हैं। और ये ऐसे ही थोड़ी इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा ये इन्वेस्टमेंट है इन लोग का। हम पुलिस वाले के सामने से बिना हेलमेट के जाते हुए, भाई गाड़ी क्या है लेकिन एक नंबर गाड़ी दिख रही है, दूर से गाड़ी दिख रही है, दूर से गाड़ी दिख रही है। ऑफ रोडिंग नहीं, सीक्रेट मिशन वेपन है वो। साईराम ओम साईराम मंदिर है। टनल आने वाली है। हाँ कौन सी अटल टनल आने वाला है अभी, आप देख सकते हो। ना तो बड़ी टनल आती है वो वाली, घूमलेट सब मिलता है इधर, शाक भाजी सब मिलता है इधर, आने का तो खा लो। खाली इधर उधर गोल गोल घूम रहा है। गाड़ी में कोई विशेष काम नहीं, बस खाली वायर से ज्वाइन करना है। वायर जो है चूहे ने काट दिया, तो वायर की वजह से क्या एक सिलेंडर बंद है बोल रहा था ना, पावर नहीं करता। चल जा अपन तो टहलना है वैसा लग रहा है वापी।
टनल एंटर करने जा रहे हैं हम लोग अभी। बहुत मज़ा आएगा। नहीं मरा है भाई। आवाज़ नहीं कह रहा था पुलिस वालों पहले तो क्या यार, डरते हैं तुम लोग पुलिस वाले से। गाड़ी का आवाज़ आया तो करने का मज़ा आता है, इज्जत करने का, इज्जत। नहीं पण अपने पण बहुत लंबा ट्रैफिक था, लेकिन भाई ने जुगाड़ लगा के साइड से निकाल लिए। क्या ट्रैफिक रहती है यहाँ पे, बहुत भर के ट्रैफिक रहती है। अभी हम लोग कश्मीर का बॉर्डर क्रॉस करने को आ गए। ये कश्मीर का बॉर्डर है। लोग क्या क्या जुगाड़ लगा लेते थे गाड़ी में, क्या क्या सीन बना दिया। भाई लद्दाख जा रहा है। लद्दाख जा रहा है, लद्दाख से रिटर्न आ गया, वो घर पे जा रहा है।